हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सबूरी किचन। आज सबूरी किचन में हमारी गेस्ट है मेरी मम्मी। तो चलिए उनसे मिलते हैं। नमस्ते। मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि मेरा परनाती हुआ। मेरी नातिन के अपने बच्चे के लिए बहुत सवाल रहते हैं। मैंने सोचा ये सवाल आप लोगों के भी रहते होंगे। मैं आज अपनी बेटी के चैनल के माध्यम से घरेलू नुस्खे बता रही हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो आप ट्राई करके देखिए। चलिए शुरू करते हैं। एक तवे में थोड़ी सी लहसुन लेके उसको अच्छे से भूज लो। इसी तरह थोड़ी सी अजवाइन लेके उसको भी अच्छे से भूज लो। एक साफ कपड़ा लो, उसमें अजवाइन और लहसुन भुजी वाली रख लो। अब उसकी एक पोटली बना लो और उसको बांध लो। और इस पोटली को हल्का गरम ही बच्चे की छाती के चारों ओर धीरे धीरे लगा दो। अब उस पोटली को बच्चे के सर के पास रख दो। ऐसा करने से बच्चे की सर्दी खांसी जल्दी अच्छी हो जाती है। जब बच्चा 1.25 महीने का हो जाता है तब हम उसे माँ के दूध में एक घोल तैयार करते हैं जिसको घुट्टी कहते हैं। इस घुट्टी को पिलाने से बच्चे का पाचन अच्छा रहता है। अब ये घुट्टी कैसे बनाते हैं ये हम आपको दिखाते हैं। घुट्टी बनाने के लिए पहले कटोरी चम्मच को उबले पानी में डाल के साफ कर लेंगे। उबले हुए पानी से चौकी को भी हम शुद्ध कर लेंगे। चंदन घिसने वाले पत्थर की चौकी लेंगे। आधा चम्मच माँ का दूध रखेंगे। अब उस दूध में हल्दी की एक गांठ लेकर एक बार घिसेंगे। एक बादाम लेंगे, उसको भी एक बार घिसेंगे। छुहारा लेंगे, उसको भी एक बार घिसेंगे। बड़ी हरड़ लेकर एक बार घिसेंगे। अब एक जायफल लेंगे, उसको भी एक बार घिसेंगे। खड़ी हींग लेकर एक बार घिसेंगे। इस घोल को छोटी कटोरी में छोटी चम्मच से निकालेंगे। बहुत ही फायदेमंद घुट्टी बनके तैयार हो गई। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होगा एक घिसने की मात्रा हम बढ़ाते जाएंगे। एक घुट्टी बच्चे को रोज पिलाएं, बहुत फायदा होगा। इस घुट्टी को पिलाने से बच्चे का पाचन अच्छा रहता है और सर्दी खांसी में भी उसे बहुत आराम मिलता है। इस छोटे बर्तन में थोड़ा सा सरसों का तेल लो और उसको गरम कर लो। अब इसमें लहसुन डाल के अच्छे से पका लो। गैस बंद करके थोड़ी सी उसमें अजवाइन डाल लो। गर्माहट से पक जाएगी क्योंकि अजवाइन जल्दी पक जाती है। तेल को छानकर एक कटोरी में निकाल लो। इस तेल को बच्चे की छाती में हल्के हाथ से घुमा घुमा के लगाओ। ऐसा करने से बच्चे की सर्दी खांसी में बहुत आराम मिलता है। चुटकी भर हींग को पानी में अच्छे से घोल लो। इस हींग के पानी को हल्के हाथ से बच्चे की नाभि के चारों ओर लगा दो। ऐसा करने से बच्चे का पाचन अच्छा रहता है, बहुत फायदा होगा।